परिषद लेने का कारण हमारा ये है आपके माध्यम से आप लोग के चैनलों के माध्यम से सरकार महाराष्ट्र शासन और पी कमिश्नर और एस आर और जो भी आयुक्त हैं वहाँ तक हमारा मैसेज पहुँच जाए कि जान बड़ी मुश्किल से बचाई जाती है और इस समारोह की संक्षिप्त जानकारी के लिए मंगलवार्रैल दो हजार चौबीस दोपहर बारह बजे चर्च गेट सम्राट हॉल में प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई इस उद्घाटन समारोह के मुख्य अतिथि के रूप में महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री मंगल प्रसाद महाराष्ट्र विधानसभा के अध्यक्ष राहुल नार्वेकर और जानकारी पत्रकारों ऐसी बातचीत दरम्यान दी गयी और एस आर के जो सी हैं उनसे के आप कार्रवाई करें ताकि ये आत्मदान रुक जाए इसे सीरियसली ले ये नहीं तो हो के ही रहेगा क्योंकि कसम है महिलाओं ने और इसलिए हम हमारे संस्था में इस पर कोई भी संबंध नहीं है हमने उनको कहा है कि आप मत करो क्योंकि हम लोग संघर्ष करेंगे संस्था संघर्ष करती है ताई ने कई मतों समझाए लेकिन उन्होंने शपथ ले लिया है उन्होंने कहा कि अब अगर दवाब आता तो हमें मैसेज दीजिए नहीं तुम लोग आपन ध्यान करेंगे एक नेक्स्ट नेलेला आयोजित करण्यात आलेली आहे नेमके आयोजित करण्याचे मागचे कारण काय आहे आणि कोणाच्या विरोधात आणि आपले मुद्दे काय आहेत मीनाक्षी संस्था आहे विविध

आयुक्त आहे पोलीस स्टेशन पुणे शाखा आहे आणि वरिष्ठ अन्न औषधी विभाग आहे एस आर ए एचे सीईओ आहे त्यांच्याकडे आहे अतिरिक्त एस एल सीबीआयच्याकडे आहे आरोग्य मंत्री यांच्याकडे आहे मनपा आयुक्त आहे असे बरेच खाते आहेत जे तुम्ही मला बघा प्रश्न विचारला आहे सगळ्या खात्यांकडे आम्ही जसं जसं आम्हाला त्यांनी आम्हाला सांगितलं तसं आम्ही त्या सगळ्या कंप्लीट कम्प्लीट केल्यात पण आम्हाला अजूनपर्यंत न्याय मिळालेला नाही पाऊल म्हणून टोपाचं पाऊल आम्ही आमच्या महिलांनी घेतलं आहे हे आम्ही घेतलेलं नाहीये कारण की त्या आमचा संघर्ष बघत आहे ते आम्हाला भेटी गाठी टाळल्या जात आहेत आयुक्त आम्हाला भेट टाळून झाडू आमदारांच्या म्हणण्यानुसार स्वच्छता दिवस साजरा करायला जातात पण गरीब जे मागण्या मागत आहेत त्याचं समाधान करण्यासाठी ते कॅपेबल आहे नाही असं मला वाटतंय कारण त्यांनी जेव्हा जेव्हा आम्हाला भेट टाळली आहे याच्या मागे कारण तुम्हाला सांगू शकते की त्यांना न्याय द्यायचा

बरोबर झालंय मी झालं आहे माझ्याबरोबर जेव्हा माझं पत्र गेलं आहे प्रत्येक ते माझ्याकडे फोन आले की मला स्वतः चौकशीसाठी बोलवून घेतला आहे त्या मी ज्या ठिकाणी राहते मला त्या ठिकाणच्या प पोलीस स्टेशनवरून वारंवार बोलवलं गेलं माझं का समुपदेशन केलं त्यांच्यामार्फत मी त्यांना जेव्हा माझ्या मागण्या मागितल्या मी त्यांना न्याय द्या मागण्यासाठी मी जे काही संघर्ष करते तो मुलगा माझ्या डोळ्यासमोर जो वारला मलाही मुलं ऐकेल जे माझं मुलं बघून मला त्या मुलाचं ते तडफड बघितली ना तर मी खूपच हे झालेले आहे म्हणजे माझं मन दुःख दुखलं आहे की काय आईची व्या जास्त मागतो मला असं वाटतं की त्या आईला तरी न्याय मिळायला पाहिजे त्यांना घर नाही मिळालं आहे एवढ्या वर्षापासून त्यांना घर मिळायला पाहिजे त्या माझ्या मुख्य मागण्या आहेत त्या मला नाही वाटत की त्या अशा छोट्या मोठ्या चॉकलेट लॉलीपॉप मागण्यासारख्या मागण्या मागते की एखादा आमदार आमदार इथे पाठवा तिथे अशा कुठल्याही मागण्या नाही आहेत त्या आमची सिटीजन संस्था आम्हाला खूप मोठी करायची त्यासाठी पण माझी मागणी नाही मला फक्त कुणी त्यांना न्याय मिळायला पाहिजे बारा वर्षाच्या मुलाला न्याय मिळायला पाहिजे ते ऐंशी वर्ष आई आईचे मरणाच्या दारात टेकले आहेत मिळालं नाही त्या बऱ्याच मी सविस्तर मांडलेले आहेत तुमच्या मार्फत माझा एवढं माझा एवढं नेहमीच इच्छा आहे की तुम्ही त्या आमच्या ज्या मागे आहेत आजची पत्रकार परिषद त्यानंतर सरकारपर्यंत संबंधित खात्यापर्यंत आमचे प्रश्न जावे एल विभागाविरोधात तुम्ही मोर्चा खोललेला आहे हे उल्लेख करायचं की एल विभागात एल विभागाच्या अंतर्गत जे काय बांधकाम वगैरे आहे गुटखा विक्री के चालू आहे आणि त्या ठिकाणी जे काही गेस्ट हाऊस चालू आहेत अवैध या सगळ्यानं कारवाई व्हायला हवी हुए। अन्यथा आम्ही आमच्या पद्धतीने आमचं आंदोलन उग्र आंदोलन करणार त्यासाठी वाटलंच तर मैदानात जाऊ किंवा रस्त्यावर उतरू आमचा याच्यापुढे पत्रकार परिषद नव्हे तर आमचं आंदोलन उग्र असणार असा इशारा या ठिकाणात पत्रकार परिषदेच्या माध्यमातून देण्यात दे येत आहे शेवटचा हात आहे ठीक आहे एक मिनिट खुद आज से छः महीने पहले ही संस्था में जुड़ी हूँ जब मुझे यहाँ पे चीज़ों के बारे में पता चला कि किन किन टॉपिक्स के ऊपर मीनाक्षी ताई पिछले चार सालों से लड़ रही हैं तो उसमें जो सबसे एक मेन मुद्दा लगा है मुझे गेस्ट हाउस का और दूसरा हॉस्पिटल से रिलेटेड गेस्ट हाउस का इसके लिए है कि अगर मतलब आ, जो टीन एज लड़कियाँ हैं ज़रूरी नहीं कि हम लोग सिर्फ पेरेंट्स तक कि मैसेज हम पहुँचा सकते जैसे अभी हम लोग आपसे बात करें, कर रहे हैं वैसे अगर मीटिंग करके हम लोग पेरेंट्स को भी बोलेंगे तो टीन एज लड़कियाँ जो टीन एज होती है ना वो ऐसी होती है कि वो आ, उस टाइम पर उन्हें समझ में नहीं, नहीं आता कि क्या सही बोलना है क्या गलत बोलना है बस उन तो उस टाइम पे कि जो उनके प्यार आँखों के ऊपर प्यार की पट्टी बंधी हुई होती है या फिर कुछ लोग जो कि हम आपके लिए ये करेंगे शॉपिंग कराएंगे घुमाएंगे फिराएंगे वही चीज़ें उनको समझ में आती है और उसी के डायरेक्शन में वो लोग रहती है तो वो सही गलत क्या है कि हमें उस मुर्दा मतलब पे, पे जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए वो समझ नहीं पाते तो पेरेंट्स भी अगर रोकेंगे तो कितना रोकेंगे हम लोग स्कूल कॉलेज में भी जा कर के बोलेंगे कि भाई टीन एज लड़के को गेस्ट हाउस वगैरह में नहीं जाना चाहिए कितना होगा कितनी वो चीज़ों के ऊपर बोलेंगे पैसा ले करके ज़्यादातर तो, सौ दो सौ रुपये पाँच सौ एक्स्ट्रा लेकर के जो माइनर एज की लड़कियाँ रहती हैं जो एटीन प्लस नहीं हुई होती उनको हम लोग एक्स्ट्रा पैसे लेकर के गेस्ट हाउस वाले अंदर आने की परमिशन दे देते हैं और कितनी लड़कियों के साथ में फिर वो लोग झूठ बोल करके शादी के बारे तो में सिर्फ बहला फुसला करके यूज़ कर लेते हैं उसके बाद में शादी से मना कर देते हैं अगर आपको अगर ऐसे लाइविक्जाम्पल चाहिए ना तो बहुत सारे मेरे कॉलेज के दा दा बोलो क्या करना चाहते हैं उसके बारे बाद उनके तो साथ में इलीगल गेस्ट हाउस जो भी है ना वो बंद होनी चाहिए और प्रॉपरली अगर जो अगर जो सिस्टमेटिक तरीके से जो थोड़े बहुत गेस्ट हाउस अगर हैं भी ना तो उनमें टीन लड़कियों को तो बिल्कुल भी नहीं जाने देना चाहिए डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो भी, वो जो भी था था है वो प्रॉपर रहने चाहिए उससे रिलेटेड और जो भी बाकी के गेस्ट हाउस है ना उन्हें तोड़ देना चाहिए और जो हॉस्पिटल से रिलेटेड है अभी वहाँ पे किसी ने क्वेश्चन किया था कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल है या प्राइवेट हॉस्पिटल में और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में कितनी सारी योजनाएं दी हुई है और उसमें एक जन जन आरोग्य बात को तो अभी कुछ महीने कुछ महीने पहले ही दो महीने पहले ही मतलब लाइक उसमें ना प्रॉब्लम मेरे पापा को हुई मेरे पापा को पैरालसर स्ट्रोक और मेजर लड़क दोनों साथ में आया था जिसके लिए थर्टी फाइव थाउजेंड का था। सिर्फ इंजेक्शन लगा था।, था तो हम लोग जो जो ज्योतिभा फुल जन आरोग्य योजना है ना उसके अंदर हमारा मतलब आ, आता था तो हम लोगों ने कि छोटी ये भाई हम आ, हमारे पैसे बच जाएंगे जो भी फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर हमको मुफ्त में होकर के मिल जाएगा और उसके लिए हम लोगों को कितना बगाया गया कि आप, आपका नाम प्रॉपर नहीं है ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है ऐसा है वैसा करके हम लोग ना जाने किसके सिर्फ कहाँ कहाँ जा करके मजिस्ट्रेट का स्टैंप लेकर के एक्सिक्यूटिव मैजिस्ट्रेट के पास भी गए थे आ, पुलिस से हेल्प लेनी पड़ी कोर्ट में जा करके हम लोगों को मैजिस्ट्रेट का स्टैंप ले करके फिर हमें हम लोग यहाँ पे आए उसके बाद भी आ, जो थर्टी फाइव थाउजेंड का इंजेक्शन लगा था उसके लिए क्लेम कितना दिया गया था एक लाख रुपए का गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर जो हम लोग मिडिल क्लास फैमिली है ना गवर्नमेंट हॉस्पिटल में वो लोग लाइन लगा लगा करके यहाँ से वहाँ धक्के खा करके मर जाएगी और प्राइवेट हॉस्पिटल में जाए तो वहाँ पे पैसे भर भर के मर जाएगी तो इंसान जाएगा कहाँ पे डॉक्टर का काम सबसे पहला क्या होता है चाहे वो मिडिल क्लास का हो पेशेंट या फिर मतलब नॉर्मल हो जो कैपेबल हो पैसे भर के सबसे पहला उनका काम होना चाहिए कि हाँ भाई पेशेंट की जान बचे बाकी सारी फॉर्मेलिटीज़ बाद में होनी चाहिए एक वो चीज़ है कि हॉस्पिटल के ऊपर भी प्रॉपरली वो ध्यान दिया जाए